कोमोरो ड्रैगन एक विशाल छिपकली की प्रजाति है जो इंडोनेशियाई द्वीप कोमोडो, रिंका, फ्लोरेस, गीली मोटांग और गीली दासमी में पाई जाती है। आकार में छिपकलियों की प्रजाति में सबसे बड़े होते हैं। यह लंबाई में 3 मीटर तक बढ़ सकता है व इनका का वजन 70 किलो तक होता है। यह 20 अंडे एक बार में देते हैं। वहीं इनकी औसतन आयु 30 साल होती है। इनके बड़े आकार को ही द्वीप की विशालता का कारण माना जाता है, क्योंकि कोई और मांसाहारी जानवर इनके सिवा उस द्वीप पर नहीं रहता।